हेलो वेलकम गाइस। तो आज को हम लोग एक फ़ोन ऑर्डर किया था, तो फ़ोन आ चुका है। तो 2 दिन में आ चुका है, स्पीड है पार्सल। तो चलिए हमारा वीडियो आप लोग देखिए आगे। तो मोबाइल तो अनबॉक्सिंग करते देखिए क्या निकलता है। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. चलिए मोबाइल देखते हैं। अंदर में तो कुछ नहीं है, ब्लैंक है। तो इसको भी पैकिंग किया हुआ है। ये रहा हमारा आईफोन 12 मिनी। तो इसका प्राइस है 69,900 मैक्सिमम रिटेल प्राइस। तो हम लोग इसमें इसका ऑफ़र में ख़रीदा हुआ था, थोड़ा कम में आ गया। तो आगे देखते हैं। Sun rays, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. ये रहा आईफोन 12 मिनी। तो इसका साथ है हम लोग का ये USB डाटा केबल, दोनों तरफ सेम चार्जिंग पॉइंट। और इसमें दिया हुआ है हम लोग का ये सिम करने का पिन, और ये कुछ कार्ड दिया हुआ है और एप्पल का लोगो दिया हुआ है, ठीक है। और इसमें आपका चार्जर नहीं आता है, चार्जर एक्स्ट्रा से बाय करना पड़ता है। मैंने भी किया हुआ है एक्स्ट्रा। तो ये हो गया चार्जर, ये हो गया पिन, ये हो गया मोबाइल। इसको ऑन करते हैं। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading. यहाँ में वाइट, ब्लैक और रेड जो भी ऑर्डर करते हैं, तो इसलिए मैंने ये नेवी ब्लू ऑर्डर किया है। ये ज़्यादातर नहीं होते आदमी के पास, तो मैंने ये चॉइस किया मेरा कलर। आप लोग को कैसे लगेगा कमेंट करिए। ये ऑन हो रहा है, मुझे भी मालूम नहीं चलाने के लिए, तो सीखना पड़ेगा। मेरा एंड्रॉयड था, अभी फ़िलहाल वो टूट चुका है स्क्रीन। यहाँ में साइड बटन दिया हुआ है आपका, और ये साइलेंट मोड करने के लिए अच्छा सुविधा है। यहाँ पे नीचे डाउन करेगा आपका साइलेंट मोड हो जाएगा, मोबाइल ऑन करना नहीं पड़ेगा स्क्रीन, और आप करेगा साइलेंट ऑफ हो जाएगा, जनरल मोड में आ जाएगा। तो
थोड़ा टाइम लग रहा है। तो ये ऑन होते होते हम लोग आपको चार्जर भी एक बार देख लेते हैं अनबॉक्सिंग करके। ये चार्जर है, इसका मैंने ऑलरेडी पेड कर दिया था। ये चार्जर अलग से लिया हुआ मैंने। तो ये हो गया चार्जर का बिल, ठीक है। उसके बाद ये हो गया, इसमें कुछ नहीं है। और ये हो गया हम लोग का USB-C 20 वाट पावर एडाप्टर। इसका एक्स्ट्रा हम लोग लिया हुआ हो। इसका प्राइस है 1900, 1900। तो इसको ओपन करते हैं। ये रहा चार्जर, ये हमारा चार्जर है। तो बिना चार्जर का मोबाइल भी कुछ काम का नहीं है, इसलिए चार्जर एक्स्ट्रा ऑर्डर करना पड़ता है। तो चार्जर हो गया, मोबाइल ऑन। देखिए ये ऑन हो चुका है। और इसमें आपका इंग्लिश चूज करेंगे, सिलेक्ट योर कंट्री। आपका इंडिया, हम लोग का इंडिया चूज करेंगे। अभी यहाँ में स्टार्ट, क्विक स्टार्ट। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. तो गाइस मेरा फ़ोन ऑन हो चुका है। तो ये फेस आईडी लॉक दिया हुआ हूँ, ऑन हो चुका है। इसको नीचे से प्रेस करेंगे तब जाके ये खोलेगा। तो इसका ऐप डाउनलोड करना है आपको। इसमें जाइए, इसमें हर कुछ यहाँ में सर्च करने का बटन यहाँ नीचे दिया हुआ है, इसमें जाइए और सर्च कर सकते हैं ऊपर में आप। मैंने व्हाट्सअप, फेसबुक ये सब डाउनलोड कर लिया है। तो चलिए एक बार यूट्यूब प्ले करके देखते। यूट्यूब में जाते हैं। तो गाइस आप लोग को मेरा वीडियो देखकर अच्छा लगा होगा, तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो दूसरे वीडियो में मिलते हैं, उसके लिए बाय अभी।